बहुत अच्छा गेम है। चलो अपनी गाड़ी स्टार्ट कर दे। भग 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 मेरी गाड़ी। हाय फैंस, कैसे हो? चलो बहुत अच्छा गेम है यार। इसका साइज 46 MB का है। ये फार्मिंग सिमुलेटर गेम है। ट्रैक्टर चलाना है इसमें। हमें बहुत स्लो जा रहा है ये ट्रैक्टर। चलो अपना ठिकाना आ गया। अब ट्रॉली बहुत ज्यादा बड़ी है इसकी। ये पाक कर दी। हम जीत गए नेक्स्ट लेवल। चलो चलते हैं। यार बहुत स्लो जा रहा है। चलो भग भग ट्रैक्टर भग। अभी माटी लेने जाना है ट्रैक्टर पे। चलो फ्रेंड्स, आपने अब तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल पे पहली बार आए तो, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आ गया अपना ठिकाना। इधर ये माटी लगे